असल नाजरीन आज हम मौजूद हैं इस वक्त इस्लामाबाद का ये गोलड़ा स्टेशन है और ये गोलड़ा स्टेशन जो है अट्ठारह में कायम हुआ था लेकिन अब इसको जो है ये उजड़ा हुआ नज़र आ रहा है यहाँ पर सफारी ट्रेन भी चलती है जो कि यहाँ से चलती है ये जरा देख रहे हैं आप तो इधर से जो है लाहौर से या रावलपिंडी से जो है ट्रेनें आती हैं और ये इसका प्लेटफार्म है आप देख रहे हैं सामने और बोर्ड भी लगा हुआ है अट्ठारह इस पे दर्ज है जब ये बना था स्टेशन तो अब इन्होंने इस्लामाबाद से यहाँ से गोलड़ा से सफारी ट्रेन चलाई थी जो कि अटक तक जाती थी ये जो आप सामने देख रहे हैं ये अटक की तरफ पेशावर की तरफ ये लाइन जा रही है और लेकिन यहाँ पे जो इंतज़ामिया है उनका कहना ये है के दो हफ़्ते हो गए हर संडे को जो है ये सफारी ट्रेन चलती थी लेकिन चूंकि पैसेंजर नहीं आते इतने इंटरेस्ट नहीं है लोगों का कोरोना की वजह से तो अब ये ट्रेन जो है बंद कर दी गई है और इसको मज़ीद जो है वो नहीं चलाया जा रहा है बुकिंग भी नहीं है और कहा यह जा रहा है कि जो कमिंग फ्राइडे है उस वक्त तक सिटन अगर क्लियर हुई तो उसके बाद ये फ़ैसला होगा कि ये ट्रेन चलानी चाहिए या कि नहीं चलानी चाहिए ये बड़ी अच्छी तफरी फैसिलिटी है लेकिन करोना की वजह से जो है ये उजड़ा हुआ है ये वसी प्लेटफार्म है गोल्डा रेलवे स्टेशन का आप देख रहे हैं तो यहाँ पर जो है प्लेटफार्म पे इन्होंने जो पुराने दौर में इंजन होता था लोकोमोटिव वो भी ये सामने आपको नज़र आ रहा होगा और ये जो इंस्पेक्शन कार होती थी उसका डब्बा भी है और यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है कि ये पोस्टल का जो रेड वाला है ये भी है तो मुख्तलिफ़ किस्म की जो यहाँ पर पुराने दौर में इस्तेमाल होती रही हैं रेलवे के तो उनको यहाँ पर एक म्यूज़ियम की सूर, सूरत में रखा हुआ है ये अगर आप देख पाएँ तो ये बरगद का बहुत पुराना दरख्त है और इसके बारे में कहते हैं कि इसकी जो एज है वो सौ साल से ज़्यादा है तो यहाँ पर ये बड़े तारीखी दरख्त हैं यहाँ मौजूद हैं ये गोलड़ा स्टेशन जो है ये जंक्शन है और यहाँ से टैक्सी ला के लिए और नौशहरा के लिए मुख्तलिफ इलाक़ों के लिए हरीपुर के लिए यहाँ से अंग्रेज़ के ज़माने में ट्रेनें चला करती थी ये आप देख रहे हैं कि ये ट्रेन जो है लाहौर की तरफ से आ रही है और अब ये गोलडा रेलवे स्टेशन पे पहुंची है और ये जाफर एक्सप्रेस है और ये जाफर एक्सप्रेस जो पे है पेशावर जाएगी ये गोलड़ा स्टेशन पे रेलवे का म्यूज़ियम बनाया हुआ है जो पुराने ज़माने की चीज़ें थी मुख्तलिफ वक्तों में जो इस्तेमाल होती थी ख्वाजा सद रफ़ीक ने इसका अफ्ताह किया था और ये जो है यहाँ पर बहुत अच्छा एक सीनिक व्यूज़ हैं और यहाँ पे आपको हम दिखाते हैं कि ये एक पुराने ज़माने के जो डब्बे इस्तेमाल होते थे और बिलखसूस जो है लोकोमोटिव तो वो ये लोकोमोटिव भी है पुराने जो कोयले पे चला करता था तो वो भी यहाँ पर इन्होंने रखा हुआ है ये सिर्फ दिखाने के लिए है ये अभी कोई इस्तेमाल में नहीं है ये जो आप देख रहे हैं ये ट्रेन के ऊपर जो है ये बिजली पे चलती थी और ये खानेवाल के से लाहौर तक एक सेक्शन होता था जब ये ट्रेन बिजली पे चला करती थी लेकिन जब से पाकिस्तान में बिजली का बुरान आया उसके बाद से ये जो है वो इक्टिव हैं